हेलो दोस्तों, निशांत रिपेयर नेटवर्क में आपका स्वागत है। आज मेरे पास जियो का फ़ोन आया है बनने के लिए। इस फ़ोन में चार्जिंग प्रॉब्लम है। ऊपर से ही देखने में लग रहा है कि इसका चार्जिंग पिन टूटा हुआ है, चार्ज नहीं ले रहा है। आज इस चार्जिंग का सॉल्यूशन करके हम आप लोगों को दिखाते हैं कि कैसे इस चार्जिंग को ठीक किया जाता है। सबसे पहले इसको ओपन करते हैं। जियो का फ़ोन है। सबसे पहले इसका स्क्रू खोल लेते हैं स्क्रू ड्राइवर के माध्यम से। छह स्क्रू में 4 स्क्रू है, 2 स्क्रू गैप है। इस तरह से मोबाइल को ओपन कर लेते हैं। देख सकते हैं इसका जो चार्जिंग सॉकेट है ये पूरी तरह से टूट के इधर हो गई है। अब इसे सबसे पहले से हॉट गन से बाहर निकाल लेते हैं। देखिए, हॉट गन के माध्यम से चार्जिंग पिन को हटा दिया गया। अब ये वाला जो है, ये गौर करके न्यू पेन है। इस सॉकेट को हम अच्छा से इसका बारी बारी से 5 पिन होते हैं, इस पांचों पिन में रांगा पिला करके उसमें पेस्ट कर देंगे। थोड़ा ठंडा है, गर्म होने में पिघला देगा। थोड़ा वेट कर लेते हैं 2 मिनट। तब तक इसको साफ कर लेते हैं अच्छी तरह से, क्लीन। क्लीन करने पर पता चला एक प्रिंट जो है प्लस वाला वो कवर गया है। इसे जम्पर करना पड़ेगा। चलिए हम जम्पर करके भी दिखाते हैं, सॉकेट लगा करके भी दिखाते हैं। ये मेरा हुआ जम्पर वायर। इस वायर के माध्यम से हम पहले जम्पर कर लेते हैं। रंगा पिला करके जम्पर वायर जोड़ लेते हैं।
ये जम्पर वायर है, प्रिंट कवर गया है, इसकी वजह से हमको ये जम्पर वायर लगाना पड़ रहा है। देखिए जम्पर हो गया। अब इस सॉकेट को, जियो का फ़ोन है ये, इसे लगा देते हैं। आप लोग को चार्जिंग करके हम दिखाते हैं। इस वीडियो में आप लोग बने रहें, लाइक सब्सक्राइब ज़रूर करें। दोस्तों, किसी तरह का प्रॉब्लम हो तो आप लोग कमेंट में ज़रूर लिख करके भेजें। हाँ तो दोस्तों, आप लोग देख लिए, ये मेरा बट गया। अब इसे अच्छी तरह से सोल्डिंग कर लेते हैं ताकि कवर ना जाए। वीडियो में बने रहें दोस्तों, लाइक सब्सक्राइब ज़रूर करें। अब देखिए, ये जो जम्पर वाला वायर है, इसको जहाँ से मेरा प्रिंट कट गया है उस जगह पे हम इसे जोड़ देते हैं प्लस में। जोड़ दिया। अब इसे बारी बारी से हम सोल्डिंग कर लेते हैं बढ़िया से। थोड़ा पेस्ट लगा लेते हैं। पेस्ट लगाने से क्या होता है कि थोड़ा अच्छा सोल्डिंग हो जाता है। हाँ तो दोस्तों, अब इसे चेक करते हैं कि मेरा चार्जिंग ले रहा है या नहीं ले रहा है। देखिए दोस्तों, मेरा चार्जिंग लेने लगा, यानी कि मेरा पिन सक्सेसफुल बैठ गया। थैंक यू, धन्यवाद।